नंबर 9 मोबाइल फ़ोन, जो बच्चों को काफ़ी पसंद है। आजकल के बच्चों को काफ़ी पसंद है मोबाइल में गेम खेलना, वीडियो देखना, जो बच्चों को काफ़ी अच्छा लगता है। उससे बच्चों को नुकसान भी होता है काफ़ी, बच्चे की जल्दी आँख खराब होती है उससे। तो आप सभी बच्चों के लिए ऐसे टॉयज़ लाएं जिससे बच्चे को कोई खतरा नहीं हो। ये मोबाइल है हमारे पास, इसे बेबी टॉयज़ भी बोल सकते हैं आप। काफ़ी अमेजिंग खिलौना है ये बच्चों के लिए। इसके ऊपर बटन है जिसको दबाने पर काफ़ी अच्छा साउंड बजता है, जो बच्चों को काफ़ी पसंद आता है।